तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो आया था एक वॉशिंग मशीन का कंप्लेन देखने, वेयरपूल का। कस्टमर का कहना था कि भैया एक साइड घूमता है तो अच्छा चलता है, दूसरे साइड घूमता है तो बहुत आवाज़ करता है। चलिए चल के देखते हैं क्या हुआ होगा इसमें, क्या दिक्कत है क्या नहीं है। देखिए ऑन तो कर दिया हूँ, तो अभी आप लोग को चलिए दिखाता हूँ फिर से कि हुआ क्या होगा। तो पीछे ढक्कन वक्कन खोलेंगे तो पता चलेगा। ऐसे